सो लाइक फॉर एग्जाम्पल अगर मैं अभी मान लीजिए इसको रख लेता हूँ वापस एंड देन दिस इज द माइक आई एम वर्किंग ऑन. सो हेलो, दिस इज विद नॉइज कैंसलेशन एंड यहाँ पर ये ग्रीन कलर का लाइट दिखाई दे रहा है आपको. सो वंस आई क्लिक ऑन दिस वन, ये येलो बटन पे जैसे मैं क्लिक करूंगा, ओके इट्स लॉन्ग प्रेस. ओके सो आप देख सकते हो यहाँ पर अब ये ब्लू लाइट जल रही है यहाँ पर, राइट. सो दिस ब्लू लाइट इज विदाउट नॉइज कैंसलेशन. सो चेक 1 2 3 विदाउट नॉइज कैंसलेशन. अब मैं दोबारा ऑन कर देता हूँ नॉइज कैंसलेशन को. थोड़ा सा लॉन्ग प्रेस किया एंड देन नॉइज कैंसलेशन इज ऑन. सो आई बिलीव आपको वॉइस से आइडिया लग रहा होगा कि हाउ बेनिफिशियल इट इज.